السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وبركاته سعد الله فرمائیں. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وصلّي وسلّم على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. पूरा मजमा इंतहाई अकीदत व मोहब्बत के साथ दुरूद व सलाम का नजराना पेश करें. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل وسلم وسلم عليك يا رسول الله ولكم ما بعد شهادة مرتبة وباوات بلند. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد عافية الأبدان وشفاء محمد صلى عليه وسلم نبی اور آل نبی کی بارگاہ میں ایک مرتبہ اور باوعظ بلند درود پاک وسلم. اللہ رب العزت کا بے پناہ شکر اور اس کے احسان ہے کہ آج پھر ہم اور آپ اس جشن عید میلاد النبی میں شرکت کی سعادتیں حاصل کر رہے ہیں کہ جس میں شریک ہونے کے لیے اللہ نے فرشتوں کو پیدا کیا. سبحان اللہ. ذرا زور سے سبحان اللہ. ہاں سبحان اللہ. ایکدم لو نصف المیزان یاد رکھو. سبحان اللہ. جو بندہ ایک مرتبہ سبحان اللہ کہتا ہے میزان عمل کا آدھا پلہ اس کے ثواب سے بھر دیا جاتا ہے. سبحان اللہ. حضور شہزاد حضور عزت الشریعہ سلطان المناظرین علیہ الصلوۃ حضور محدث کبیر مقدس لون نورانی میزان کے بارے میں فرماتے ہیں کہ میزان آپ کو معلوم ہے کہ کتنا بڑا ہے؟ آپ جانتے ہو میزان کتنا بڑا ہے؟ یعنی آپ اس کو یوں سمجھ لیں کہ جیسے ہمارا مسلم اسپورٹس کلب ہے, اب پورے مسلم اسپورٹس کلب کے گراؤنڈ کے اندر ایک چھوٹا سا ٹکڑا پڑا ہو, ایک چھوٹا سا ٹکڑا پڑا ہو تو یہ ساری دنیا, یہ آسمان ساتو زمین, یہ مشرق یہ مغرب یہ اتر یہ دکھن, یہ چاند یہ سورج, یہ ساری چیزیں تصور کرو, اسے بھی لیلاؤں گے ملازم کو چھوڑو نہیں, اسے بھی کون کرو ساری چیزیں, تو ساری چیزیں جب آپ کاؤنٹ کریں گے اور جب ساری کائنات یعنی ساری دنیا کی چیزیں اس میزان عمل پہ رکھی جائیں گی تو ایسا ہی محسوس ہوگا جیسے مسلم اسپورٹس کلب پر ایک چھوٹا سا پتھر کا ٹکڑا. سوچو اتنے بڑے گراؤنڈ میں, تو صرف ایک مثال لے کے بتانا چاہ رہا ہوں, سمجھانا چاہ رہا ہوں, اتنے بڑے گراؤنڈ کے اندر اگر ایک چھوٹا سا ٹکڑا پڑا ہو تو سوچو اس کی حیثیت کیا ہوگی پورے گراؤنڈ کے سامنے. مگر اللہ تبارک و تعالی کے محبوب ارشاد فرماتے ہیں کہ جو بندہ ایک مرتبہ سبحان اللہ کہتا ہے تو وہ ٹکڑا نہیں ہوتا ہے بلکہ میزان عمل کا آدھا پلہ اس کے ثواب سے بھر دیا جاتا ہے. آدھا پلہ اس کے ثواب سے بھر دیا جاتا ہے. ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنے سے آدھا ہو جاتا ہے تو غلام مصطفیٰ کب پیچھے رہے گا؟ سبحان اللہ. ہر بار کہتا رہے گا سبحان اللہ. انشاءاللہ اس کا ثواب ہم اور آپ اپنے ماتھے کی آنکھوں سے انشاءاللہ دیکھیں گے. میلاد النبی کا جشن ہے سبحان, اور جشن میلاد النبی میں ایک بات تو طے ہے کہ سنیوں کے چہرے
नूरे मुस्तफा से जगमगा वाह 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 बेशक सुभान अल्लाह हक है बेशक कुछ भी कहो आप लेकिन ये पूरी दुनिया का सर्वे आप कर लो कि जैसे ही माहे रबीउल नूर का चांद नजर आता है सुन्नी की रूह में ताजगी सुभान अल्लाह हक है चेहरे खिल उठते जितना भी वो गुनाहगार हो सियाहकार हो बदकार हो मगर रबीउल अव्वल में सुभान अल्लाह उसके चेहरे चौधरी में चांद की तरह सरकार की आमद तोहा की आमद यासीन की आमद अव्वल की आमद आखिर की आमद और ये क्यों ना निसार तेरी वाह वाह अल्लाह निसार तेरी चहल पहल पर चहल पहल पर अभी चहल पहल है क्या सुभान अल्लाह ये क्या है चहल पहल कभी गौर किया आपने खाली हम और आप पढ़ लेते हैं मगर ये चहल पहल पर कभी नहीं पढ़ते आप देखें कि जैसी रबीउल अव्वल शरीफ का चांद नजर आया चहल पहल चालू हो जाती यार लाइटें लेना है वो उसकी दुकान पे जा रहा है उसकी दुकान पे जा रहा है यहाँ से लाइटें वहाँ झंडे लेना है और जिन दूर टाइम करीब आता जाता है कहीं यहाँ मिलाद हो रही गाँव वहाँ मिलाद हो रही कहीं यहाँ मुबारक की ज्यारत हो रही यानी जितना और महीने में चहल पहल नजर नहीं आती रबीउल में उससे कहीं ज्यादा चहल पहल नजर आती यहाँ भी जा रहा वहाँ जा रहा यहाँ ये खरीद रहा वो खरीद रहा यार हमको पेंट कराना है घर साफ कराना है झंडे लगाना है लाइटें लगाना है आदमी और जो ही विलादत की रात आती है तो सुभान अल्लाह विलादत की रात सिर्फ इंसान नहीं सिर्फ इंसान नहीं जिन्नात भी शरीक है मलाइका भी शरीक है आसमान के सारे फरिश्ते शरीक है यहाँ तक के हदीस पाक में मिलता है कि एक समंदर की मछलियाँ दूसरे समंदर की मछलियों को मुबारकबादी दे रही है एक पहाड़ की चींटी दूसरे पहाड़ की चींटी को मुबारकबादी दे रही अरे तुम अभी तक तैयार नहीं हुई अरे तुम्हें पता नहीं रहमत आलम तशरीफ लाने वाले सुभान अल्लाह सुभान निसार तेरी जहल पहल पर क्या बात है हजारों ईदे रबीउल अव्वल हजारों ईदे हजारों ईदे सुभान अल्लाह हजारों ईदे सुभान अल्लाह हमारे ध्यान में तो दो ईद है हमारे ध्यान में हमारे बच्चों को डाला जाता है अरे यार दो ईद तो है यार ये तीसरी कहाँ से आ गई दो ईदे तो है तीसरी कहाँ से आ गई बोले दो ईद कौन सी बोले एक ईद उल फितर दूसरी ईद उल अजहा ये तीसरी ईद कहाँ से आ गई और शायर क्या कह रहा है हजारों ईदे क्या बात है हजारों ईदे कुछ तो वजन होगा यार शायर जब भी उसने हजारों ईदे कही तो ईदे सिर्फ दो ही नहीं है मेरे भाई ईदे सिर्फ दो ही नहीं है अब जब कुरान की आयत करीमा उतरी ना अलयौमा अकमलतु लकुम दीनकुम وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا یہ آیت اتری جب یہ آیت اتری تو ایک یہودی نے جب یہ آیت سنی تو اس کی ملاقات حضرت سیدنا فاروق اعظم سے سبحان اللہ رضی اللہ تعالی عنہ سبحان اللہ سبحان اللہ یا فاروق اعظم سبحان اللہ रास्ते में खड़े हो जाए शैतान देख ले रास्ता चेंज कर सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जोर से बोलो ना सुभान अल्लाह रास्ते में खड़े हो जाए शैतान देख ले तो रास्ता चेंज कर दे बदल दे इतना दबदबा अल्लाह समद इतना रोब सुभान अल्लाह समद क्यों ना हो ये रोब उनको दरबार मुस्तफा से मिला सुभान क्यों ना हो ये दबदबा उनको दरबार मुस्तफा से मिला और वो हक वो बातिल के दरमियान एक खत इम्तियाज है कि जिधर फारूक आजम खड़े हो जाए हक उधर ही सुभान वो फारूक आजम रजी अल्लाह सुभान
ऐसी शान तो। तो वो यहूदी कहने लगा कि यार पिछले बहुत से दीन आए, अंबियाए किराम आए, मगर किसी का दीन के मुतालिक अल्लाह ने ये नहीं फरमाया कि आज तुम्हारे दीन को मुकम्मल कर दिया, आज तुम्हारे दीन को अकमल कर दिया, आज तुम्हारे दीन को काता तांग कर दिया, आज तुम्हारे दीन को पूरा कर दिया। मगर ए मुसलमानों, तुम कितने खुशकिस्मत हो, कसम खुदा की अगर ये आयत हम यहूदियों को मिल जाती तो हम लोग इस आयत के नाजिल होने के दिन को ईद का दिन मनाते। क्या कह रहा हो, कौन है वो? अरे जोर से बोलो ना यार, यहूदी कह रहा है, मुसलमान नहीं कह रहा, यहूदी कह रहा है। नबी का कलमा पढ़ने वाला नहीं, कुरान की तिलावत करने वाला नहीं, नमाजें पढ़ने वाला नहीं, अदाने देने वाला नहीं, नहीं। वो जो अदान से भागता है, नमाज से भागता है, कलमे से भागता है, रसूलुल्लाह से भागता है, जो दीन इस्लाम से अलग है, वो यहूदी कह रहा है कि अगर ये आयत हमारी कौम को मिल जाती तो हमारी कौम इस आयत के नाजिल होने के दिन को ईद का दिन मनाती। अल्लाह समद। तो फारूक आदम रजी अल्लाह ताला ने फरमाते हैं, धोखे में मत रहना। अरे उस दिन हमारी एक ईद नहीं, दो दो ईदें थी। हमारी एक ईद नहीं, दो दो ईदें थी। एक तो अरफा का दिन, वो भी ईद का दिन, और दूसरा जुमा का दिन था। तो दो दो ईदें हमें उस दिन नसीब हुई जिस दिन ये आयत करीमा नाज़िल हुई। सुभान अल्लाह। क्या पता चला? सुभान अल्लाह। अरफा का दिन भी ईद का दिन, ईद का दिन, और जुमा का दिन भी ईद का दिन। जरा जोर से बोलो, ईद का दिन, जुमा का दिन भी ईद का दिन। अब एक सवाल है मेरे ध्यान में आ रहा है, शायद आपके ध्यान में उतर जाए, जुमा के दिन को ईद का दिन क्यों कहा? बोलो, जुमा के दिन को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईद का दिन क्यों कहा? फरमाया, खुलिका फीहे आदम, इस दिन आदम अलैहि सलाम पैदा हुए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अरे अकीदे की बात आ रही ना। सुभान अल्लाह, जोर से बोलो, सुभान अल्लाह। हमारे आका हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पैदा हुए तो ये दिन क्या हो गया? ईद का दिन। ईद का दिन। अब लोगों में आज भी ये जहन में चीजें डाली जाती कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश भी 12 रबीउल अव्वल को है और वफात भी 12 रबीउल अव्वल को है। लिहाजा तुम लोग सुन्नी लोग जो है सिर्फ मिलादुन नबी क्यों नहीं क्यों मनाते हो, वफात का दिन क्यों नहीं मनाते? अब ये हदीस सुनो कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ फरमाया, जुमे का दिन ईद का दिन है। क्यों? इसलिए कि फी खुलिका आदम, इसी दिन आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए। वफी है कुबिज तो, और इसी दिन आदम अलैहिस्सलाम की वफात भी हुई। इसी दिन आदम अलैहिस्सलाम की वफात भी हुई। पता क्या चला कि अगर आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का दिन और वफात का दिन बज़माने मुस्तफा ईद का दिन हो सकता है तो किसके सदके में आदम को पैदा किया? मान लो अगर उनकी वफात भी 12 रबीउल अव्वल को हुई तब भी वो दिन ईद का दिन। सुभान, ईद का दिन है। इसलिए कि जब आदम अलैहिस्सलाम का की वफात का दिन ईद का दिन हो सकता है तो रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात का दिन ईद का दिन क्यों नहीं हो सकता? अल्लाह हु समद। इसीलिए शायद क्या कह रहा है, निसार तेरी चहल पहल से चहल पहल चहल पहल पर हजार उम्मीद रबी उल अव्वल सिवाय इब्लीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे। सुभान अल्लाह, सभी तो खुशियां मना रहे और खुशी को ना मनाए बेशक, यानी बेशुमार दलाइल। मैंने आपको शायद ये बात सुनाई थी कि हमारे एक दोस्त जो अजहर से ताल्लुक रखते हैं, उन्होंने एक मैसेज किया, मुझे फॉरवर्ड किया उन्होंने, और बड़ी प्यारी बात भी मुझे याद आ गई, वो सुना रहा। उन्होंने लिखा कि लिल मौलूद नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, للمولود النبي صلى الله تعالى عليه وسلم لا يحتاج حديث صحيح
لا يحتاج حديث صحيح بل يحتاج الى قلب صحيح. उन्होंने लिखा कि मौलूद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाने के लिए हदीसे सही की हाजत नहीं बल्कि कल्बे सही की हाजत है कि किस बंदे का दिल सही होता है वही बंदा जश्न ईद मिलाद मनाता है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मेरे प्यारे सुन्नी सहीउल अकीदा मोमिनो जरा गौर तो करो, आंख कितनी बड़ी नेमत, बेशक बेशक आंख कितनी बड़ी नेमत। आज कहते ना कि हम फकीर हैं, फकीर नहीं है। हमारे डॉक्टर आजकल कहते हैं कि आज बोलते हैं आदमी कि यार हम बहुत गरीब है, कोई आदमी आज गरीब नहीं है, हर आदमी आज करोड़पति है लखपति है हर आदमी। कैसे? एक आंख अगर आप बेचने जाओ मार्केट में बोलो कितने की बिकेगी? हमारे यहां तो 50-50 लाख में एक एक आंख बिक रही है। दूसरी आंख बेचो 1 करोड़ हो गया। अपनी किन्निया बेच दो, अपने गुर्दे बेचो, तो आदमी की एक एक बदन का हिस्सा एक एक पार्ट इतना कीमती है कि कोई आदमी यह नहीं कह सकता कि हम गरीब हैं। हर आदमी आज अमीर है, मालदार है, अल्लाह उसमें। आंख कितनी बड़ी नेमत, आंख ना हो आदमी देख नहीं सकता, चल नहीं सकता, जिंदगी दूभर हो जाए। जबान ना हो बोल नहीं सकता, कान ना हो सुन नहीं सकता। बुढ़ापे के आलम में जब दांत गिर जाए तब दांतों की कीमत का एहसास होता है कि यार हमारे दांत कैसे थे। यानी अपने जिस्म के अंदर अगर एक एक पार्ट्स का हम तजिया करें, हिस्सा करें, जायजा लें, तो यकीन करो ऐसी ऐसी नेमत अल्लाह तबारक व ताला ने हमें अता फरमाई है कि हम जिंदगी भर उसका शुक्र अदा करें तब भी उसका शुक्रिया अदा नहीं होगा। उसका शुक्रिया अदा नहीं होगा। अभी जब हम बीमार हो जाते हैं, या अल्लाह की आवाज चालू है, मगर अजीब तोहफा है, जैसे बीमारी से हटे फिर भूल गए। ये आज हमारा हाल है। मगर यकीन करो, याद करो, सच्ची बात याद करो, सही दिल से याद करो। यानी इतनी इतनी बड़ी नेमतें अल्लाह ने दी, मगर पूरा कुरान पढ़ जाओ, पूरा कुरान पढ़ जाओ। बंदे मैंने तुझे नेमत दी, मैंने तुझ पर एहसान किया, मैंने तुझे कान दिए, मैंने तुझ पर एहसान किया, मैंने तुझे बोलने के लिए ज़बान दी, मैंने तुझ पर एहसान किया, मैंने पकड़ने के लिए हाथ दिए, मैंने तुझ पर एहसान किया, मैंने तुझे चलने के लिए पांव दिए, मैंने तुझ पर एहसान किया, मैंने तुझे गिजा के हाजमे के लिए पेट में न जाने कितने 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 कितनी कितनी अशियाएं पैदा की, मैंने तुझ पर एहसान किया, मैंने तुझे आसमान दिया तुझ पर एहसान किया, मैंने जमीन दी तुझे तुझ पर एहसान किया, मैंने चांद दिया तुझे तुझ पर एहसान किया, मैंने सूरज दिया तुझ पर एहसान किया, मैंने सितारे दिए तुझ पर एहसान किया, मैंने पानी दिया तुझ पर एहसान किया, मैंने आग दी तुझ पर एहसान किया, मैंने चरिंदो परिंद दिए तुझ पर एहसान किया, मैंने समंदरों की सतह दी तुझ पर एहसान किया, मैंने झंझड़ा दिए तुझ पर एहसान किया, मैंने हवाएं दी तुझ पर एहसान किया। पूरा कुरान पहुंचा दो, कुरान में कहीं भी किसी नेमत पर अल्लाह ने एहसान नहीं जताया। बेशक बेशक पूरा कुरान पढ़ डालो, सुभान अल्लाह, पूरा कुरान पढ़ डालो, अल्लाह ने बेशुमार नेमतें दी मगर किसी नेमत पर अल्लाह ने एहसान नहीं जताया। وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, अगर तुम अल्लाह की नेमतों को शुमार करना चाहो तो शुमार नहीं कर सकते। इतनी नेमतें अल्लाह ने दी। अरे मियां हमारी एक एक सांस नेमत है, सुभान अल्लाह, बेशक ये जो सांस चल रही है ना, एक एक सांस हमारी नेमत है। गौर करो सुनने से उलकीदा मुसलमानों, नौजवानों, बच्चों, अल्लाह ने किसी पर एहसान नहीं किया तो अब गौर तलब बात यह है कि अल्लाह जिस नेमत पर एहसान जताए यकीनन वो नेमत सारी नेमतों से बेहतर है। सुभान अल्लाह, तभी अल्लाह एहसान देता है। यानी आसमान दिया एहसान नहीं जताया, जमीन दिए एहसान नहीं जताया, चांद सूरज दिए एहसान नहीं जताया, सितारे दिए एहसान नहीं जताया, और तुम्हें रहने के लिए मकाना दिए एहसान नहीं जताया, तुम्हें जिस्म दिया, जान दी, तुम्हारे बोलने सुनने समझने हर चीज की ताकत दी, मगर अल्लाह ने किसी चीज पर एहसान नहीं जताया तो
جس پر اللہ نے احسان جتایا ہے اس کا مطلب ہے کہ وہ چیز تمام چیزوں سے افضل ہے, تمام نعمتوں سے افضل ہے. اب آؤ ہم قرآن سے پوچھتے ہیں, اے قرآن تو بتا کہ اللہ نے کس نعمت پر احسان جتایا ہے. تو قرآن کہتا ہے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا, اللہ نے مومنین پر احسان کیا ہے تو ان میں اپنا محبوب عطا. سبحان اللہ, زندہ باد, سبحان اللہ, سبحان اللہ, مومنین پر احسان کیا, ماشاءاللہ, سبحان اللہ. قرآن میں کیوں احسان کیا کہ دیکھیں بندہ ہر چیز میں کمپرومائز کر سکتا ہے مگر محبوب اور محب کا جو معاملہ ہے بڑا مشکل ہے, بڑا مشکل ہے. کوئی اپنا محبوب کسی کو نہیں دے سکتا مگر یہ اللہ کا اس گناہگار بندوں سے پیار ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں کوئی اور نہیں اپنا محبوب عطا فرمایا, ہمیں اپنا محبوب عطا فرمایا ہے اللہ حسن. ایسے محبوب سبحان اللہ, کل تک جہاں لڑکیوں کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا, یاد کرو مکہ کی وہ تاریخ کہ ادھر بچی پیدا ہوئی, بچی کو خود باپ اپنے ہاتھوں سے پکڑتا اور جنگل میں جا کر گڈھے کھودتا اور اپنے ہاتھوں سے اس کے گلے کو دبا کر کے زمین میں زندہ کر دیتا تھا, دفن کر دیتا تھا. میرے آقا کی میلاد کی برکت ہے کہ اللہ نے بچیوں کو زندہ درگوری سے بچا لیا اور انہیں وہ عزت عطا فرمائی کہ دنیا کا کوئی قانون اسے وہ عزت نہیں دے سکتا. آقا نے فرمایا سبحان اللہ, بچیاں دفنانے کی چیز نہیں ہے, بچیاں محبت کرنے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, محبت رسول کی پیدائش ہو رہی ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, پیارے آقا پیدا ہو رہے. وقت نہیں ہے ورنہ میں بتاتا آپ کو. اس لیے میلاد النبی سے متعلق نا آپ لوگ کنفیوز مت ہو جاتے ہیں. ارے کبھی یہ تو سوچ لو یار, ہم آپ سے پوچھ رہے ہیں بولو کلمہ کس نے دیا, بولو ذرا زور سے بولو نا یار. پیارے آقا ہی نے تو کلمہ دیا نا, کس کا کلمہ پڑھ لو, کیا کلمہ ہے ہمارا, کیا کلمہ ہے ذرا زور سے پڑھ لو نا, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. کیا ترجمہ ہے اس کا, سبحان اللہ, اس کا ٹرانسلیشن کیا ہے, نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے. اب جھگڑا یہی جو شروع ہو گیا, لوگ کہتے ہیں نا یار دوسروں کو برا بھلا مت کہو, میں کہتا ہوں جب تک تم برا بھلا کہو گے ہی نہیں تمہارا کلمہ ہی نہیں پورا, جب تک تم کسی کو برا بھلا نہیں کہو کلمہ پورا ہی نہیں ہوگا. نہیں برا بھلا کہتے ہو, قرآن شروع کرتے ہو اس سے پہلے کیا پڑھتے ہو, کیا بات, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. یہ شیطان کون ہے, یہ رجیم کون ہے, کون ہے یہ؟ تو آپ نے شیطان کو شیطان نہیں کہا, بے شک اس کو رجیم نہیں کہا, پھر جا کے آپ کہتے ہو بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآن شروع کرنے سے پہلے ضروری ہے کہ تم شیطان پر لعنت بھیجو, اس کو رجیم کہو, اس کے بعد اللہ کا نام لو تاکہ اللہ کے نام کی برکت سے قرآن کا نور تمہارے سینے میں. سبحان اللہ, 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 تو آپ کو پتا چلے گا کہ نبی کے گستاخوں کو کسی بھی لمحہ کسی صحابی نے معاف نہیں فرمایا. اس لیے کہ یار سوچنے والی بات ہے, کلمہ حضور کا, سبحان اللہ, اذان حضور کی, سبحان اللہ, نماز حضور کی, سبحان اللہ, کون لائے نماز, بے شک,
ये रोजा हुजूर का, हज किसका? हुजूर का। ज़कात किसका? हुजूर का। उमरा करने के लिए जाते हैं ना हम लोग, अल्लाह सबको ले जाए। आमीन। हमारे नूरी साहब भी इनके साथ भी माशाल्लाह हमें हज नसीब हुआ, हम इनके साथ थे माशाल्लाह, बड़ा मजा आता था उमरे में। ये उमरा किसने किया वहां पर? क्या अल्लाह रब्बुल इज्जत एहराम बांध करके जमीन पर आए? नहीं नहीं या नहीं। अच्छा अजीब कानून है यार, बात पे बात याद आ गई, लेकिन बस ये है कि बोल दे रहा हूँ। हम यहाँ और आप इसी कपड़े में पांच वक्त की नमाजें पढ़ते हैं, इसलिए वो कपड़े में, बोलो फर्ज नमाजें हैं ना, पांच वक्त की नमाजें पढ़ना, जुमा भी इसी में पढ़ लेते हैं, ईद की नमाज भी इसी में पढ़ लेते हैं, मगर वाह रे मुस्तफा जाने रहे सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हुदूद हरम मीकात में आप पहुंचो तो आपके लिए जरूरी है ये उतारो, ये अपनी जॉकेट उतारो, जुब्बा उतार, बनियान उतार, चादर उतार, सिले हुए जितने कपड़े सब बाहर फेंक। मौला क्या है, तू तो अपने घर में बुलाकर अपनी इबादत के लिए बुला रहा है, मैं जामा मस्जिद में इमामत कर रहा हूँ, इतने सालों से मैंने सिले कपड़े हुए में, सदरी में, जुब्बे में, हर चीज में नमाज पढ़ाई, कोई एतराज नहीं। बोले वो और जगह ही और जगह है, और जगह ही और जगह है, यहाँ वही चलेगा जो महबूब ने किया है। जो मेरे महबूब ने किया वैसे करो, तुम्हें अच्छा लगे या बुरा लगे। अब कुछ लोग तो मजबूरन उतारते हैं और कुछ लोग हुजूर की सुन्नत में मसरूर हो गए, जैसे कुछ लोग सलामी मजबूरन करते हैं और कुछ लोग मुस्तफा का रहमत के इश्क में डूब जाते हैं, मसरूर होके पढ़ते हैं। पढ़ो, कौन कह रहा है यार तुमसे पढ़ो, हम तुमसे जबरदस्ती तो नहीं करें यार, तुम इलाज रखो यार, तुमसे जबरदस्ती नहीं करें, याद करो यार, तुम जबरदस्ती नहीं कर रहे, झंडे लगाओ यार, तुम्हारी मर्जी लगाओ ना लगाओ, हमारा पैसा हमारा हमारी कमाई है, जब हर चीज में फ्रीडम है तो इसमें फ्रीडम क्यों नहीं, क्यों नहीं फ्रीडम है इसके अंदर, क्यों इस पर एतराज कर दो? कसम खुदा की अगर रबी अव्वल का महीने पर सिर्फ गौर कर दो तुम्हें पता चल जाएगा कि कौन आशिक रसूल है और कौन मुस्तफा का और कौन वफादार मुस्तफा नहीं है। इसीलिए तो जब मुस्तफा जाने, अच्छा एक बात और बताओ, क्या आदम सजदा नहीं करता था? क्या इब्लीस सजदा नहीं करता था? अल्लाह की इबादत नहीं करता था? अगर अल्लाह की इबादत नहीं करता था, वो सजदा नहीं करता था, तो फरिश्तों का मुअज्जमुल मलकूत क्यों बना दिया गया, फरिश्तों का सरदार क्यों बना दिया? मगर जब अल्लाह इम्तिहान जब होता है ना, तो क्वेश्चन को थोड़ा चेंज करते हैं, ये ध्यान रखना। रोजाना टीचर पढ़ाएगा ये क्वेश्चन, उसका आंसर ये है, उसका आंसर ये है, उसका जवाब ये है, उसका सुबारा सवाल ये जवाब ये, मगर जब पेपर बनता है तो उसी क्वेश्चन को ऐसा घुमा फिरा के क्वेश्चन बनाते हैं कि बच्चा कंफ्यूज हो जाता है कि यार करे तो क्या करे, उसी में किसी के नंबर डाउन चले जाते हैं, किसी के हाई हो जाते हैं। जानता था कि ये इब्लीस है, शैतान है, मर्दूद है, मगर उसको इज्जत में इज्जत दिया जा रहा था। फरिश्तों को पढ़ाने वाले पढ़ा, जन्नत में जब चाहे जाओ आ, ए मुझे सजदा करने वाले कर, मगर आज तेरे इम्तिहान का, आज तेरे इम्तिहान का दिन है। आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया, नूरे मुस्तफा डाला गया, हुक्म हुआ वैद कुल्ला लिल मलाइकति सुजूदु लि आदम फसजदू इल्ला इब्लीस, अल्लाह ने हुक्म दिया है फरिश्तों आदम को सजदा करो, ए फरिश्तों बोलो किसको सजदा करें, आदम को सजदा, जोर से आदम को सजदा करो, ऐ फरिश्तों आदम को सजदा करो। हमने अब तक इस उम्र में आज तक किसी से नहीं सुना और ना कहीं देखा कि कोई एक फरिश्ता भी खड़ा हो जाता और कहता मौला तू आदम के सामने मुझे सजदा करने के लिए क्यों कह रहा है? नहीं, कोई फरिश्ता खड़ा नहीं हुआ सिवाय एक के, इल्ला इब्लीस एक खड़ा हो गया। अबा वस्तकबरा वकाना मिनल काफिरीन, इनकार कर दिया, नहीं करेंगे मौला तू अपनी तौहीद करवा मैं करूंगा, तू मुझसे सजदे करवा मैं करूंगा, मौला तू मुझसे जो इबादतें चाहे करा मैं करूंगा, तू तकबीर कहे मैं तकबीर पढ़ता रहूंगा। उलमा फरमाते हैं कि अगर
इबलीस के सजदे को पूरी रूए जमीन पर फैला दिया जाए तो जमीन का कोई हिस्सा उसके सजदे से खारिज नहीं होगा। सोचो यार, ये बात मैं दिल से कह रहा हूं, सोचो। सजदों पे इतना नाश है, हमारे और आपके सजदे अल्लाह अल्लाह अल्लाह, हमारे और आपके रुकू अल्लाह अल्लाह, हमारी और आपकी नमाजे अल्लाह अल्लाह, दिखावे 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 दिखावे, अपने आप पे गौर करो, दिखावे जैसे दग्गे ठक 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 निकले, रुकू के यूं निकले, दो रकात पड़ी क्यों भागे, क्या नमाजे हमारी, अरे नमाज पड़ी है मौला अली रजी अल्लाह तआला हो गए, मौला अली ने नमाज पढ़ी है, सुभान अल्लाह, बता दूं आते हैं बेशक, सुभान अल्लाह बता दूं, सुभान अल्लाह, जोर से कहो सुभान अल्लाह। को एक तीर लग गया, एक जंग तीर दुश्मन ने ऐसा तीर मारा कि मौला अली की रान में लग गया और इतना गहरा लगा कि मौला अली जख्म उसकी ताब नहीं डाले, दर्द से करा रहे, चीख रहे, चिल्ला रहे, और सारे साथी अहबाब आए तीर निकालने, मगर तीर टस से मस भी हो, जैसे ही पकड़ो तो एकदम चीख उठते थे हजरत मौला अली रजी अल्लाह तआला, लोग परेशान, बड़े बड़े उस टाइम के तबीब अतिबा डॉक्टर सब जो भी उस वक्त मौजूद थे सब परेशान, किस तरह निकाला जाती है, तो मौला अली खुद फरमाते हैं लोगों तीर ऐसे नहीं निकलेगा, जब मैं नमाज के लिए खड़ा हो जाऊं तब तीर निकालना, जब मैं नमाज के लिए खड़ा हो जाऊं तब तीर निकाल लेना, जब मौला अली नमाज के लिए खड़े हुए तीर निकाला गया, तीर निकला साथ में गोश्त का टुकड़ा भी निकला, मगर मौला अली है कि नमाज पढ़ो, सुभान अल्लाह, नमाज से जब तशहुद पढ़ने के बाद अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह फरमाने के बाद फरमाते क्या तीर निकाल लिया, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या तीर निकाल लिया, तो साहब अर्ज करते हैं मौला अली मारे तुम्हारी नमाज के तीरी नहीं, तुम्हारे जिस्म के गोश्त का एक टुकड़ा भी बाहर आ गया मगर तुम्हें एहसास तक नहीं हुआ, फरमाया कि मैं जब नमाज में होता हूँ तो रब से राजो नियाज करता हूँ, सुभान अल्लाह, मैं और मेरे रब के दरमियान कोई चीज हाई नहीं होती, अरे एक तो तीर क्या, अगर सैकड़ों तीर भी मेरे जिस्म पर लगे हो नमाज की हालत में तुम मेरे तीर निकालते चले जाओ मुझे एहसास नहीं, सुभान अल्लाह, क्या बोलते उसको, खाना पूरी कर रहे हैं, खाना पूरी, खाना पूरी, अल्लाह हम सबको अक्ल सलीम दे, आमीन आमीन, तौफीक दे, सही मानों में नमाजें पढ़ो, मच्छर ने काट दिया 10 मरतबा खुजलाएंगे, जरा सा कुछ हो गया 10 मरतबा यूं करेंगे, एक ही रुकने के अंदर अगर 3 मरतबा बंदे के हाथ उठ करके ऐसे चले गए उसकी नमाज ही फासिद हो जाती, पता ही नहीं मस्जिद होगा क्या हालत होगी, ये हड्डी खुली होती है, सरकार मुफ्ती आजम हिंद रज़ी अल्लाह तआला में फरमाते हैं कि नमाज की हालत में तुम्हारी ये हड्डी खुली रही तो नमाज मकरूह तहरीम होगी, फिर तो पढ़ना पड़ेगा, किसको बड़ी नमाज होगी, और सीना ताने घूम रहे हमसे बड़ा सुन्नी सही लकीदा कोई नहीं, नहीं अपनी रविश बदलो, अपनी जो अहकामात है जो पक्के हैं उसी पर, इसीलिए उलमा हमेशा फरमाते हैं कि अगर तुम्हें चाहिए कि तुम्हें खोई हुई दौलत वापस मिल जाए तो उसी रास्ते पर आना होगा जिस रास्ते पर हुजूर ताजो शरिया चले, सुभान अल्लाह, रास्ते पर मुफ्ती आदम है, सुभान अल्लाह, जिस रास्ते पर हुजूर मुजद्दद आदम चले हैं, जिस रास्ते पर गरीब नवाज चले हैं, वो से पाक चले हैं, करबला वाले चले हैं, सहाबा चले हैं, उसी रास्ते पर हमें आना पड़ेगा तब हमें कामयाबी, सुभान अल्लाह, तो मैं अर्ज कर रहा था कि शैतान ने इतने सजदे किए रूए जमीन पर फैला लेकिन इनकार कर दिया, अब क्या हुआ जब इनकार कर दिया, अल्लाह ने कहा फखरुज निकल यहां से, तूने सजदा नहीं किया, अच्छा इधर फरिश्तों को सजदा किया तो फरिश्ते सब सजदे में गिर गए, फरिश्ते सब किस में गिर गए, सजदे में, मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि ये जो सजदे का हुक्म था आदम अलैहिस्सलाम को, ये दर हकीकत आदम अलैहिस्सलाम को सजदे का हुक्म नहीं था बल्कि उस नूरे मुस्तफा का सजदा था जो नूरे मुस्तफा आदम अलैहिस्सलाम की पेशानी में जगमगा रहा था, यानी मुस्तफा जाने रहमत का नूर उस पेशानी में जलवागर था, हकीकत में उस नूर को सजदे का हुक्म था और जाहिर में हजरत आदम अलैहिस्सलाम
پاک کر سبحان اللہ نور کو سجدہ کر. اب جب فرشتے سجدے میں گر گئے, فرشتے سجدے میں گر گئے, جب سجدے سے اٹھے تو دیکھا ایک کھڑا ہے, پھر مولا کا شکریہ ادا کیا, پھر دوسرا سجدہ کیا. اے مولا تیرا شکر ہے کہ ہم نے تیرا حکم مان لیا, ہم دوسرا سجدہ شکرانے میں کرتے ہیں. یہی دو سجدے آج تک نماز میں فرض ہیں, وہی دو سجدے کہ جب رکعت پوری ہو جائے تو تم ایک سجدہ مت کرنا, دو سجدے کا حکم ہے. تو دو سجدے کا راز یہ کھلا کہ فرشتوں نے شیطان کو دیکھ کر دوسرا سجدہ فرمایا, وہ یہ یادگار بن جائے قیامت تک کے مسلمانوں کے لیے کہ آخر یہ دو سجدے نماز میں کیوں ہیں. سبحان ایک رکعت میں دو سجدے کیوں, جب بندہ اس کی ڈیٹیل میں جائے گا یار ایک ہی سجدے کو تو اللہ نے حکم کیا تھا, یہ دو کہاں سے آ گئے, اس کو سمجھ میں آ جائے گا. نہیں یار مولانا عارف کہہ رہے تھے نا کہ وہ شیطان کھڑا رہ گیا, فرشتے آئے انہوں نے دیکھا کہ یار یہ تو کھڑا ہے, انہوں نے دوسرا شکرانہ سجدہ کیا. تو وہی دونوں سجدے اللہ ہمیں نماز میں فرض قرار دے دیے ہیں کہ جب تک تم یہ دو سجدے پورے نہ کرو گے تمہاری نماز نہیں. سبحان اللہ. تمہاری زور سے بولو نا, تمہاری نماز نہیں. سبحان. اس لیے میلاد النبی مناتے رہو. سبحان اللہ. میلاد النبی مناتے رہو کہ نہیں؟ میلاد النبی کا بہت بڑا مقام ہے. سبحان. میں نے شاید ان کے گھر پر کل ایک واقعہ بیان کیا تھا پرسوں یا دو دن پہلے. ایک بزرگ تھے وہ ہمیشہ میلاد النبی مناتے تھے. ارے یار میلاد کے نام پہ ذرا زور سے تو کہو سبحان اللہ. اچھا ایک بات اور یاد آ گئی. سبحان اللہ. بچہ پیدا ہوا ایک سال کا ہوا تو ہم نے منایا پرسوں. مناتے ہو کہ نہیں مناتے؟ ایمان سے بتانا. برتھ ڈے اپنے بچے کا مناتے, کوئی بات نہیں. جس سال ہماری شادی ہوئی ایک سال فوراً گزرا, ہم نے منایا سالگرہ. سالگرہ منا رہے. اچھا عجیب حالت ہے, برتھ ڈے جب مناتے ہیں تب نہ حدیث کی طرف دھیان جاتا ہے, نہ قرآن کی طرف دھیان جاتا ہے, نہ صحابہ کی طرف دھیان جاتا ہے. یار حدیث اس کے بارے میں کیا کہتی ہے, قرآن اس کے بارے میں کیا کہتا ہے, صحابہ نے کیا یا نہیں کیا, سالگرہ صحابہ نے کیا یا نہیں کیا. ابے بیوقوف, یہ جو چکن آج دونوں ٹائم توڑ رہے ہو, کبھی سوچا کہ صحابہ کرام نے کتنی چکنیں کھائی ہیں؟ آج جو تم لباس پہنو, کبھی سوچا کہ صحابہ کرام نے پہنا کہ نہیں؟ یہ دو دو گز کی ہوتی ہے جو ہزاروں ہزاروں گز کی بلڈنگیں بنا رہے ہو, کبھی سوچا صحابہ کرام نے اتنے بڑے مکان بنائے کہ نہیں؟ یہ جو مرسریزوں پر گھوم رہے ہو, کبھی سوچا کہ صحابہ کرام نے کبھی ایسی گاڑیوں پر سفر کیا کہ نہیں؟ تم مرسریز پہ گھومو تب صحابہ یاد نہیں آئے, بڑے بڑے مکان بناؤ تب صحابہ یاد نہیں آئے, اپنی سالگرہ مناؤ تب صحابہ یاد نہیں آئے, اچھے اچھے کپڑے پہنو تب صحابہ اکرام یاد نہیں آئے, اچھی اچھی جو ہے کھانے کھاؤ تین تین چار چار ڈش ہے دونوں ٹائم رکھ کر کے تب صحابہ اکرام یاد نہیں آئے. مگر جیسے ہی میلاد النبی میں کسی غریب نے تھوڑا سا کھانا بنا لیا نیاز کا, بولے کیا صحابہ بنائے تھے کیا؟ قرآن میں ہے کیا؟ حدیث میں ہے کیا؟ ارے بیٹو تو ایک ہی طرف کیوں حدیث اور قرآن اور صحابہ دیکھ رہا ہے, دونوں طرف دیکھ. اگر تم وہاں عمل کرے تو ہم یہاں عمل کریں گے, اگر تم وہاں چھوڑ دو تم یہاں چھوڑ دیں گے, نہ تم چھوڑے گا نا انشاءاللہ ہم چھوڑیں گے. مرحبا میلاد کی آمد, مرحبا طہ کی آمد, مرحبا یاسین کی آمد, مرحبا سرکار کی آمد, مرحبا نعرہ رسالت یا رسول اللہ. اس لیے یہ سب اوچھے ہٹ کر دے, بولتے نا اوچھا ہٹ کرنا بچوں کے ذہن میں. ارے یار نہیں یار, میں نے آپ کو بتایا نا کہ ابھی کہتے ہیں کچھ لوگ کہ 12 ربیع الاول گزر پیدا ہوئے تو آپ لوگ 12 ربیع الاول ہی کو کیوں میلاد مناتے ہو, حضور کی وفات بھی تو 12 ربیع الاول کو ہے, اس لیے عید کا دن کیسے ہو گیا؟ تو میں نے حدیث سے بتایا کہ حضرت آدم علیہ السلام جمعہ کے دن پیدا ہوئے اور جمعہ کے دن ہی وفات ہوئی, پھر بھی حضور فرماتے ہیں کہ جمعہ کا دن مومنین کے لیے عید کا دن ہے, اسی دن پیدا ہوئے اور اسی دن
वफात, तो मान लो अगर हुजूर की वफात भी उसी दिन हुई तब भी वो हमारे लिए ईद का दिन है। जब आदम अलैहि सलाम के लिए ईद का दिन हुजूर फरमा रहे तो फिर हुजूर की आमद का दिन सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हजरत उस्ताद ज़मन अल्लामा हसन बिरादरे आला हजरत फरमाते एक पल्ले में वो दोनों, एक पल्ले में वो दोनों और एक पल्ले में ये एक। सुभान अल्लाह। तराजू के दो पल्ले होते हैं ना भाई, तो एक पल्ले में वो दोनों और एक पल्ले में ये एक, तो दोनों क्या है और एक क्या है, तो इशारा कर रहे हैं दोनों से कि एक पल्ले में वो दोनों यानी ईद उल फितर और ईद उल अधा, तो एक पल्ले में वो दो रख दो उधर और एक पल्ले में ये एक। अब ये बच्चे कहेंगे यार इधर तो दो है इधर एक है तो ये वाला पल्ला भारी, जाहिरन तो यही लग रहा है ना, इधर दो इधर एक तो कौन सा पल्ला भारी होगा, इधर दो है ना। जैसे आज वोटिंग होती है ना, वोटिंग में भी चीटिंग करते हैं, तो वोटिंग होती है तो वोटिंग बोले नहीं यार इधर 20 आदमी है इधर 5 आदमी, इसलिए वो लोग जीत गए। अब बेवकूफ कहेंगे सबको जिस पर दारो मदार थोड़ी है, इधर 12 आदमी है इधर 5 आदमी तो जीत गए। करबला में कितने थे, अल्लाह कितने थे, कितने थे, कितने थे, ये सब तो इस पर कोई मेहर नहीं है। मगर फिर भी हमें समझाने के लिए फरमाते हैं एक पल्ले में वो दोनों, एक पल्ले में ये दोनों कौन, जोर से बोलो याद रहे, ईद उल फितर और ईद उल अधा, एक पल्ले में ये एक, ईद मिलाद उन नबी, एक पल्ले में ये एक, ईद मिलाद उन नबी, एक पल्ले में वो दोनों, एक पल्ले में ये एक, दोनों ईदों पे है भारी ईद मिलाद, बोलो दोनों ईदों पर है भारी ईद मिलाद, ईद मिलाद उन नबी क्यों भारी हुई, अगर हुजूर ना आते तो अल्लाह फरमाता है लौला कलमा खलकतुल अफलाक, सुभान अल्लाह, ऐ महबूब अगर तुम ना होते तो मैं आसमान पैदा ना करता, सुभान अल्लाह, लौला कलमा खलकतुल अर्ज़, ऐ महबूब अगर तुम ना होते तो मैं जमीनों को पैदा ना करता, लौला कलमा खलकतुल इंस वल जिन, ऐ महबूब अगर तुम ना होते तो मैं कोई जिन और कोई इंस किसी को पैदा ना करता, सारी कायनात उन्हीं की सकती। यहां तक के गदीस में आया कि लौला मोहम्मद व उम्मतु लमा खलकतु आदम, अगर हुजूर और हुजूर की उम्मत ना होती तो ऐ आदम सुनो मैं तुम्हें भी पैदा ना करता। सुभान अल्लाह। तो जब आदम अलैहि सलाम पैदा ना होते तो इंसानियत भी पैदा ना होती, बोलो सारे इंसान तो आदम से ही है ना, आसमान ना होता, जमीन ना होती, चांद और सूरज ना होते तो इंसान कहां जाते, कहां जाते। तो जब इंसान आसमान नहीं, जमीन नहीं, चांद और सूरज नहीं, इंसान नहीं, तो जब कोई नहीं तो फिर ये ईद उल फितर कहां से आती, ये ईद उल अधा कहां से आती, ये नमाजें कहां से आती, ये रोजे कहां से आते, ये हज कहां से आती, ज़कात कहां से आती, फरमाया ये सब सदका है ईद मिलादुन नबी का, इसी लोग मुस्तफा जाने रहमत पैदा हुए, अल्लाह ने उनके सदके में हमें ये सारी नेमत, सुभान अल्लाह, ईद उल फितर भी मिली है मुस्तफा जाने रहमत, और ईद उल अधा भी मिली है मुस्तफा जाने रहमत। सुभान। अब एक बात और याद आ गई, सुभान अल्लाह, अभी मैंने हदीस सुना दी ना, बस ये बात करके मैं खत्म कर रहा हूँ, क्योंकि बाद में बात निकलती आती है और मैं भी ऐसा आदमी कि वो छोड़ता ही नहीं हूँ। तो अभी आपने हदीस सुनी कि हुजूर की मिलाद मकसूद थी तो अल्लाह ने आसमान बनाया, सुभान अल्लाह, है जोर से बोलना भाई, सुभान अल्लाह, अगर दिल को लग जाए तो सुभान अल्लाह, हुजूर की मिलाद मकसूद थी तो अल्लाह ने आसमान बनाया, मिलाद मकसूद थी तो अल्लाह ने जमीन बनाई, मिलाद मकसूद थी तो अल्लाह ने चांद सूरज बनाए, मिलाद मकसूद थी तो अल्लाह ने सितारे बनाए। अच्छा अभी तक आसमान वैसा ही है और अभी तक जमीन भी वैसा ही है जब से बनी है अभी तक, बोलो है या नहीं, अभी तक आसमान वैसा ही है, जमीन भी वैसा ही, चांद और सूरज भी वैसे ही, सितारे भी वैसे है या नहीं, बेशक बेशक। आप लोग देखे ना देखे, मगर आज मैं बता रहा हूँ आप, अभी हम आप आए यहाँ पे मिलाद उन नबी का प्रोग्राम रखा गया, माशाल्लाह अनिल भाई ने देखें ये सोफे लगाए और ये सारे फर्श बिछा दिए, ऊपर ये सारी जो है सजावट, बाहर जो है वो सारी कुमकुमों से लाइटें लगा दी, अब ये लाइटें अगर हट जाएं
तो मतलब यह है कि मिलादुन नबी खत्म हो चुका है, यही होगा ना। तो भी हटा दिए जाएंगे, ये सब हटा दिए, फर्श भी हटा दिया जाएगा, ये सब हटा लेंगे, लाइटें भी हट जाएंगी। तो मतलब ये कि अभी यहां मिलादुन नबी नहीं है। अल्लाह समद कैसा नुक्ता उल्मा बयान फरमाते हैं कि आम तौर से ये रस्म होती है कि जब भी कई मिलाद मुस्तफा होती है, जमीन को फर्श को बिछाया जाता है, साफ किया जाता है, और उसके ऊपर शामियाना लगाया जाता है, लाइटें लगाई जाती हैं, लोग जान जाते हैं कि कोई ना कोई फंक्शन होने वाला है, कुछ ना कुछ हो रहा है, कुछ ना कुछ फंक्शन होने वाला है। और जब वो फर्श उठा दिया जाता है, शामियाना हटा दिया जाता है, रोशनियां तोड़ तो उठा दी जाती है, तो पता चल जाता है कि ये फंक्शन खत्म हो गया है। आसमान अब भी आसमान का शामियाना अभी भी बाकी है, जमीन अभी भी चल रहे हैं, सितारे अभी भी चल रहे हैं, ये सब गवाही दे रहे हैं कि कल भी हुजूर की मीलाद हो रही थी, आज भी हुजूर की मीलाद हो रही है, और सुबह कयामत तक सुभान अल्लाह इसलिए सुना रहा हूँ आपके पास अकीदे के तौर पर जवाब भी रहे, और जवाब तो वैसे बहुत सारे दे दिए। अगर आपके दिल में जरा से भी मोहब्बत रसूल है तो यकीनन आप हर दुश्मन रसूल से अदावत रखते, क्योंकि हमारी अदावत किसी इंसान के लिए नहीं है, बल्कि हर उस शख्स से हमारी अदावत है जो मोहब्बत रसूल से बेदार है, जो रसूलुल्लाह की मोहब्बत को लोगों के सामने जाहिरन पेश करता है मगर अंदर से वैसे ही जिनको रसूल ने मस्जिद नबी से निकाला। इसलिए ऐसे लोगों से खुद भी बचो और अपने अकीदे और ईमान की हिफाजत करो। एक बुजुर्ग थे मिलाद नबी हर साल पाबंदी सुना, सुभान अल्लाह, और उस वक्त ये लाइटों वाटों का तो रिवाज था ही नहीं, वो दिए जलते थे मिट्टी के, अब उसमें बेचारे उनके पास वो दिए रखे हुए थे, मंगवाए उन्होंने, और उन्होंने यहाँ से लेकर के वहाँ तक, ये मिसाल के तौर पर वानी बाई के दरवाजे का जो मेन गेट है वहाँ तक एक लाइन से लगा दिए, वो दिए जला दिए। अब दिए जला दिए तो एक सरफरा आ गया, बोले यार ये क्या है, ये तो इसराफ है और इस्लाम में इसराफ हराम है, ये तो तुमने गलत कर दिया, रोशनी के लिए अगर तुम्हें चाहिए था तो एक आध दिया जला देते, दो दिए जला देते कि लोगों को फायदा हो जाए, इतने सारे दिए जलाए तुमने, ये तो इसराफ है और इसराफ ये नाजायज है, हराम है, और जो हराम करता है वो हर जहन्नम का रास्ता है और वो जहन्नम में जाएगा। अल्लाह बुजुर्ग जलाल में आ गए, बोले जो तुझे लगता है कि इसमें से जायद है उसे बुझा दे। जरा जोर से बोलो सुभान, जो तुझे लग रहा है कि ये जायद है, ये इसराफ है, उसे बुझा दे। अब उन्होंने यहाँ से लेकर के वहाँ तक लगाए, अभी बंदा लगा मुँह से फूक उठते जा रहे, चरा तो चरा, जरा सी हवा चले तो बुझ जाए, मुँह से आज फूकता चला जा रहा, फूकता चला जा रहा, फूकता चला जा रहा। वहाँ जैसे ही चार पांच रह गए थे, उधर सारे बुझ गए, चार पांच रह गए, जैसे ही फूकते आखिरी एंड पे पहुंचा, जैसे ही आखिरी एंड पे पहुंचा, इधर जितने बुझा चुका था सब उधर पलट के देखते, बोले यार ये क्या हो रहा है, मैं तो बुझा के इधर से आ रहा हूँ, फिर जल गए, फिर आया पलट करके फिर बुझाना शुरू किया, यहाँ से वहां तक जैसे एंड पे पहुंचा फिर उधर सब जल, जलते जा रहे हैं वो बुझाता जा रहा है, जलते जा रहे हैं वो बुझाता जा रहा है, बुझा रहा है ये जल रहे। अल्लाह ने फरमाया युरीदूना अन युत्फिउ नूर अल्लाह बिअफवाहिहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरी वलव करिहल काफिरून। ए काफिर, तुम ये चाहते हो कि अल्लाह के नूर को अपने मुंह के फूकों से बुझा दूं? हरगिज नहीं हो सकता। सुभान अल्लाह, अल्लाह अपने नूर को पूरा करेगा अगरचे काफिर इन्हें नापसंद करे, अगरचे काफिरों को नापसंद हो। ये नूरे खुदा है, कुफ्र की हरकत पे खंदर दल,
फूकों से ये चराग बुझाया न जाएगा। सुभान अल्लाह। फूकों से ये चराग बुझाया न जाएगा। मैं अपने बचपन के जमाने में ये कह सकता हूँ कि जितना गलगला मिलादुन नबी का अपने बचपन के जमाने में नहीं देखता था, आज अल्हम्दुलिल्लाह उससे कहीं ज्यादा, कहीं ज्यादा गलगला धूमधाम मिलादुन नबी की पूरी दुनिया में देखी जा रही है। क्यों? इसलिए कि हर एक को दरे मुस्तफा ही पहुंचना पड़ेगा। जब तक दरे मुस्तफा नहीं पहुंचेगा, दरे खुदा तक उसकी रसाई नहीं हो सकती। आला हजरत फरमाते हैं बखुदा खुदा कहीं सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह नहीं और कोई मफर मकर जो वहां से हो यही आके हो सुभान अल्लाह यही आके सुभान अल्लाह। अल्लामा कादिर रिज़वी कहते ना उन्हें जाना उन्हें जाना उन्हें माना न रहा। ये आसान नहीं है लफ्ज कहना, ये आसान बहुत बड़ा इम्तिहान है। ये उन्हें जाना उन्हें न रखा गैर से काम, गैर से काम किसी से मतलब ही नहीं है यार। न तुम्हें औलाद से मतलब, न बीवी बच्चों से मतलब, माँ बाप से किसी से मतलब नहीं। उन्हें जाना उन्हें माना न रखा गए से काम। हाँ मतलब है जितनी शरीयत ने इजाजत दी है उतना ही बस। लेकिन मतमय नजर मुंबई नजर सुभान अल्लाह मखजन नजर सुभान अगर कोई साथ है तो मुस्तफा जाने सुभान अल्लाह ले जाना उन्हें माना न रखा गए से काम। ये बंदा इस हाल में होता है फिर कहा जाता है लिल्लाह इल्हम सुभान अल्लाह मैं दुनिया से मुसलमान सुभान अल्लाह लिल्लाह इल्हम मैं दुनिया से मुसलमान गया। मुसलमानों सोचो तो सही, आज हम अपने दुश्मन के साथ एक प्लेट में बैठ के खाना नहीं खा सकते। अपने बाप के दुश्मन के साथ बैठ के हम दुनियावी मरासिम नहीं अदा कर सकते। अपनी मां की तौहीन करने वालों के साथ हम दो लम्हे बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो जरा सोचो तो सही, जो मुस्तफा जाने रहमत की इहानतें करते हो, तौहीन करते हो, जो उनके साहबा की अज़मतें घटाते हो, जो अहले बैत अतहार का खून करते हो और जो औलिया कामिलीन से बुग्ध अदावत रखते हो, कैसे हमारी ईमानी गैरत गवारा कर रही है कि हम उनके साथ सुबह शाम खा सकते हैं? क्या यही मोहब्बत है जैसी हमारे माँ बाप से मोहब्बत, माँ बाप की मोहब्बत की बुनियाद पर हमने साथ छोड़ दिया, औलाद की मोहब्बत की बुनियाद पर हमने साथ छोड़ दिया, बीवी की मोहब्बत में हमने साथ छोड़ दिया, मगर नबी की मोहब्बत बीवी से भी बढ़ गए। नबी से मोहब्बत कम और बाप की मोहब्बत ज्यादा, नबी की मोहब्बत ये और औलाद की मोहब्बत इतनी ज्यादा कि औलाद के लिए तुमने छोड़ दिया, बीवी के लिए छोड़ दिया, रिश्तेदारियों के लिए छोड़ दिया, कुंभ वालों के लिए छोड़ दिया, मगर जब नबी की बात आ जाए, सहाबा की बात आ जाए, अहले बैत अतहार की बात आ जाए, औलिया की बात नहीं यार, ये सब चलता है, सब चलता है, चलाओ भाई, कौन मना कर रहा है, जितना चलाना है चला लो। आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, हाँ कल कयामत में अगर सरकार ने मुंह फेर लिया कहाँ जाओ? है कोई रास्ता बोलो, ईमान से बताना। अरे कयामत तो बहुत दूर की बात है, कब्र के अंदर न तुम्हारे बाप आएंगे, न तुम्हारी माँ आएगी, न तुम्हारी बीवी आएगी, न तुम्हारे बच्चे आएंगे, न तुम्हारे दादा आएंगे, न तुम्हारे ताया आएंगे, न तुम्हारे खालू आएंगे, न तुम्हारे मामू आएंगे, न तुम्हारा कोई रिश्तेदार आएगा कब्र के अंदर। सारे के सारे हमें अपने कंधों पर उठाकर कब्र के अंदर ले जाकर के ढकेल देंगे और मनो मिट्टी के नीचे हमें दाब करके चले आएंगे वापस। फिर कभी किसी को तौफीक हुई अगर नेक औलाद निकली तो वो कब्र पे आकर के फातिहा पढ़ ले तो पढ़ ले, वरना तो वो भी फुर्सत नहीं। सोचो सोचो सोचो, अब वहां कब्र के अंदर दो गज जमीन तारीख कोठरी में है, काम आने वाली जात कौन सी है? कौन सी जात काम आएगी? वो जात है जिन्हें अल्लाह ने 12 रबीउल अव्वल के दिन पैदा फरमाया, जो अब्दुल्ला के घर में जय रोशन चांद बनकर के सारे जहां को चमकाते रहे। हजरत आमिना की गोद में खेले, जिन्होंने दाई हलीमा का दूध पिया और जिन्होंने अपने हाथ के इशारे से चांद के टुकड़े किए, डूबे हुए सूरत को वापस लाए, और जो प्यारे आका
صلی اللہ علیہ وسلم ہے سبحان اللہ سبحان اللہ. وہ قبر میں آئیں گے, قبر میں آئیں گے, ذرا زور سے بولو سبحان اللہ, قبر میں آئیں گے. فرشتے کہیں گے, فرشتے پوچھیں گے سوال, وہاں پھنسا دیں گے فرشتے. حالانکہ اگر میں اس پر بھی تقریر کروں تو اور آدھا گھنٹہ نکل جائے گا. فرشتے جو آخری سوال کرتے ہو کہ ما کنتا تقولو فی حق حاضر رجل, تم دنیا میں اس مرد کے بارے میں کیا کہتا تھا, دنیا میں کیا کہتا تھا, دنیا میں کیا کہتا تھا. تو جیسے ہم لوگ ماشاء اللہ الحمد للہ سنی ٹراٹن اللہ کا شکر ہے, اور ہمارے عقیدے بھی مضبوط ہے بزرگوں کے ساتھ, سبحان اللہ. جب ہمارے سامنے آئیں گے سرکار, دعا کریں کہ اللہ اسی توفیق دے, اور ہمیں تو عقیدہ یقین ہے, یقین کامل ہے. اسی لیے اعلی حضرت نے وصیت فرمائی کہ جب میں انتقال کر جاؤں تو میری قبر کو اتنی گہری کر دینا کہ میں آسانی کے ساتھ اپنی قبر میں کھڑا ہو سکوں, آسانی کے ساتھ میں اپنی قبر میں کھڑا ہو سکوں. یا اللہ, میں سوچنے لگا کہ شریعت کا حکم تو یہ ہے کہ ناف سے لے کر کے پاؤں تک یا گردن سے لے کر کے پاؤں تک اتنی زمین قبر کو گہری کیا جائے, یہ تو کئی حکم نہیں ہے کہ پورا آدمی کھڑا ہو جائے اتنی گہری قبر کیا جائے, یہ شریعت میں نہیں ہے. میرے مزاج نے جب سوال کیا کہ اے امام عشق و محبت آپ یہ کیا فرما رہے, شریعت تو کہتی ہے کہ انسان کے آدھے جسم کے برابر قبر کو کھودا جائے, اور آپ کہتے ہیں کہ میں آسانی کے ساتھ قبر میں کھڑا ہو جاؤں میری قبر اتنی گہری کھودی جائے. تو امام عشق و محبت جواب دیتے ہیں کہ یہ کتاب شریعت میں نہیں, کتاب محبت ملے گا اللہ اس سمت. کیوں؟ اس لیے فرمایا کہ جو احمد رضا پیدا ہونے سے لے کر کے موت تک, موت تک جو ہے رسول کائنات کی محبت کے نغمے گاتا رہا, رسول کائنات کی جو ہے رسالت کے پہرے داری کرتا رہا, آپ کی محبت کے پہرے داری کرتا رہا, جب میری قبر میں منکر نکیر آئیں گے اور کہیں گے اے احمد رضا بتا تو دنیا میں کیا کہتا تھا, تو میں کھڑا ہو کر کے یہ کہوں گا مصطفیٰ جانے رہے محبت عشق محبت اعلی حضرت اعلی حضرت عشق رسالت عشق رسالت اعلی حضرت اعلی حضرت سبحان اللہ. ماں کے بغلوں پہ تو چھوڑے اعلی حضرت فرماتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ماں جب اکلوتے کو چھوڑے, اکلوتا سمجھتے ہو نا, ایک ہی بیٹا ہو جس کا ایک ہی بیٹا ہو, ماں جب اکلوتے کو چھوڑے آہ آہ کہہ کے بلاتے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کی شاعری سبحان اللہ. ماں جب اکلوتے کو چھوڑے آہ آہ کہہ کے بلاتے, یہ ہے. اور باپ جہاں بیٹے سے بھاگے لطف وہاں فرماتے, یہ ہے سبحان اللہ. باپ جہاں بیٹے سے بھاگے لطف وہاں فرماتے, یہ ہے اللہ. اور بندے کو مرکد میں تھپک کر اللہ, بندے کو مرکد میں تھپک کر میٹھی نیند سلاتے, میٹھی نیند سلاتے, یہ ہے. جب بندہ کہے گا فرشتے کہیں گے ماں گنتا تقول فی شہاب کے حاضر رجل, تو جو رسول اللہ کا وفادار ہوگا شہدائی ہوگا وہ کہے گا یار مر کے پہنچا ہوں میں یہاں اس دل ربا سے, مر کے پہنچا ہوں یہاں اس دل, زندگی بھر میں نیند کی جو مدوسنا کرتا رہا اللہ حسنت. اچھا ایک بات بتاؤ, پہچانو گے کیسے کہ یہ حضور ہے؟ اللہ کیسے پہچانو گے کہ یہ حضور ہے بولو؟ سبحان اللہ. ہم اور آپ سنتے ہیں کہ ہمارے حضور کا چہرہ ایسا تھا سبحان اللہ, سبحان اللہ, کہ اندھیری ذات میں کھڑے ہو جائے تو اندھیرا کافر ہو جاتا, سبحان اللہ سبحان اللہ. سبحان اللہ. حضرت عائشہ کی سوئی گم ہو گئی, اتنے میں حضور تشریف لائے تو چہرے مبارک سے اتنی روشنی نکلی کہ آپ کی گم شدہ سوئی واپس, سبحان اللہ. میرے آقا چودھویں کے چاند کے سامنے کھڑے ہو جاتے تو چودھویں کی چاندنی بھی
रूह मुस्तफा पे निसार होते हुए नजर आते हैं। अल्लाह समद ऐसे होने वाले हैं। सुभान। अब हम कैसे पहचानेंगे जब ये हम रोजाना सुनते रहते हैं, रोजाना सुनते रहते हैं। कब्र में तो बाप भी नहीं है, उस्ताद भी नहीं है, पीर भी नहीं है, माँ भी नहीं है, औलाद भी नहीं है, रिश्तेदार भी, कोई नहीं बताएगा कि कौन है कौन नहीं, कैसे पहचानेंगे। मगर अल्हम्दुलिल्लाह आप देखते हैं कि जब हम और आप अपनी गाड़ी स्टार्ट करते हैं रात को तो लाइट जलाते हैं, और जब वो लाइट जलती है तो उसकी रोशनी दूर तक होती है, जब वो रोशनी दूर तक होती है तो आप दूर वाला आदमी समझ लेता है कि कोई ना कोई गाड़ी आ रही है, इसलिए वो खतरात से बचता जाता है, दूर हटता जाता है कि कोई गाड़ी आ रही है एक्सीडेंट ना हो जाए। अल्लाह समझ जब बंदे को कब्र में लिटाया जाएगा मुस्तफा जाले रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी यह ताकत से वहां से चलेंगे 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 और इसकी कब्र के पास आएंगे। जब इसकी कब्र के पास आएंगे तो जो जानता था कि मुस्तफा जाने रहमत ऐसे हैं कि जब वो चलते हैं तो रोशनी बढ़ती चली जाती है, जब वो आएंगे रोशनी बढ़ती चली जाएगी, वो समझ जाएगा ये कोई आम आदमी नहीं है, ये कोई आम चीज नहीं है, बल्कि हो न हो ये मेरे आका है, हो न हो ये मेरे मुस्तफा जाने रहमत है, हो न हो ये जो है प्यारे आका रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। जैसे ही वो रूए मुबारक सामने होगा, सुभान मुबारक सामने होगा, कब्र में लहराएंगे हश्र चश्मे नूर के, अरे जलवा फरमा होगी जब मेरे आका फरमाएंगे मुनकर नकीर रहने दो, ये कोई और बंदा नहीं है, तो मेरा गुलाम है। अब वही मुनकर नकीर जो पहले गदम में आएंगे, पहले जोश में आएंगे, अगर जवाब न दिया तो मालूम है मुनकर नकीर की हालत क्या है, बता दूं। आप लोग बोर तो नहीं हो रहे, मुनकर नकीर की हैबत ऐसी होगी, उनकी एक एक आंख ऐसी होगी जैसे अभी हनीफ भाई के यहाँ बड़े देगचे में बिरयानी बन रही है, जैसे अपने आप कलप पे अखड़ी बनती है ना वो बड़े बड़े देगों में, ऐसी उनकी बड़ी बड़ी आंखें होंगी, ऐसी उनकी बड़ी बड़ी आंखें होंगी, उनके बाल सर से लेकर के पांव के नाखून तक होंगे, वो है मुनकर नकीर। उनके दांत इतने बड़े बड़े होंगे कि उसी दांतों से जमीन को और पंजों से जमीन को चीरते हुए मुर्दे तक पहुंचेंगे। आप जरा सोचो अगर ऐसी हैबत का कि कोई चीज आज हमारे सामने अभी जाहिर हो जाए क्या हालत होगी। इतने लोगों के बीच में बात कर रहा हूं, इतने लोग बैठे हैं, अगर कोई ऐसी हैबत का आदमी सामने आ जाए क्या होगा, एक भी नहीं बचेगा, एक भी नहीं टिकेगा, कोई बेहोश हो जाएगा, कोई भाग जाएगा, कोई किसी की टांग में जख्मी हो जाएगी, कुछ हो जाएगा। ऐसी हैबत जब वो सवाल करते हैं जवाब ना दिया तो हदीसों में आया कि उनके साथ में कुरुज होगा, उस कुरुज से मारेंगे बंदे को, मारेंगे तो 70 गज जमीन के अंदर वो मुर्दा घुस जाएगा, फिर निकालेंगे, फिर मारेंगे, फिर निकालेंगे, फिर मारेंगे, यानी पिटाई कब्र से शुरू, कब तक, कयामत तक पिटाई चालू है। इसीलिए उदू ने फरमाया कि कब जहन्नम के घड़ों में से एक घड़ा है या जन्नत के बागों में से एक बाग, क्यों कहा है, इसलिए कि पिटाई यहीं से शुरू हो जाएगी। अगर उसने जवाब नहीं दिया और अगर आशिके रसूल ने जवाब दे दिया, मोहब्बत रसूल में डूब करके बोला ये तो मेरे मुस्तफा जाने रहमत है, मैं सुबह उठता था तो हुजूर का नाम लेता था, मैं रात को सोता था तब भी हुजूर का नाम लेता था, मैं चलते फिरते हुजूर पर दरूद व सलाम पढ़ा करता था, अल्लाह समद, तो अब वो फरिश्ते जो गैदो गदम में थे फौरन नरम हो जाए, सुभान अल्लाह, उनका रवैया बदल जाए, उसके लिए तुम मारो पीटो दबाओ जहन्नम की खिड़कियां खोलो, ये सब हुक्म हो रहा था। अब इसके लिए फरमाया नहीं, इसके लिए फर्श बिछाओ, सुभान, फर्श बिछाओ, सुभान, फर्श बिछाया गया, जन्नत की खिड़कियां खोलो, जन्नत की खिड़कियां खोल दी गई, हवाएं आ रही मस्त मस्त हवाएं चल रही, सुभान जन्नत की हवा आ रही, और फरिश्ते खिदमत में लग गए, फरिश्ते वो सारे के सारे खिदमत में लग गए, ये करो वो करो वे करो ये करो। ऐसा भी है किसी की कबर ताहद निगाह कुशादा हो, किसी की कबर
ایسی ہوگی کہ 70 گز تک کشادہ ہوگی، کسی کی قبر ایسی ہوگی کہ ایک پسلی سے دوسری پسلی میں دبا دی جائے، یہ ادھر کی پسلی ادھر ہو جائے، ادھر کی پسلی، قبر کی بھی کئی صورت ہے۔ مگر جب رحمت عالم کا غلام ہوگا سبحان اللہ، تو وہ فرشتے کہیں گے نم کا نومت لرو سو جا، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ابھی تو گرو جی لے کے آئے تھے مارنے کے لیے، جب جواب دے دیا تب کیا بول رہے، ارے سو جا یار سو جا، سو جا ایسے سو جا جیسے نئی نویلی دلہن اپنے شوہر کے گھر میں آ کے سوتی، سبحان اللہ۔ اب وہ سوتا رہے گا، سبحان اللہ، سوتا رہے گا، کوئی فکر نہیں، جنت کے باغوں میں سے باغ بن گیا۔ اب قیامت میں جب سرکار چلیں گے محشر کی طرف، ندا آئے گی نکلو اپنی اپنی قبروں سے، سب اپنی اپنی قبروں سے نکلیں گے، ہم بھی حضور تاج و شریعہ کے پیچھے ہو جائیں گے، تاج و شریعہ کے ساتھ ہم کو آگے جنید بغدادی تک لے جائیں گے، اور جنید بغدادی ہم کو امام حسین تک لے جائیں گے، امام حسین مولا علی تک لے جائیں گے، اور مولا علی ہمیں نبی تک لے جائیں گے، سبحان اللہ۔ حضرت کا یہ شعر پڑھ رہے ہوں گے، سبحان اللہ سبا وہ چلے آگ پھلے، وہ پھول کھلے کے دن ہو بھلے، ارے لباب کے تلے سنا میں کھلے، رضا کی زبان تمہارے لیے۔